अस्सलाम वालेकुम। खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, जो ही मौसम चेंज होता है ये तीन बीमारियां हर दूसरे बंदे को पकड़ लेती हैं। इसके लिए मैं आपको एक नुस्खा बता देता हूँ। आजकल आपने दिन में एक दफ़ा ये मेरा बताया हुआ कावा पी लें, इंशाल्लाह अल्लाह के फजल से ये बदलते मौसम के असरात से आप 100% महफूज रहेंगे। नुस्खा ये है कि 1 कप फुल उबलता हुआ पानी आपने चूल्हे से उतारना है और उसके अंदर 1 इंच अदरक का टुकड़ा डाल देना है। 5 मिनट के लिए दम लगा दें। 5 मिनट के बाद आपने इस कावे के अंदर 1 चम्मच शहद मिला लेना है। शुगर के मरीज़ शहद ना मिलाएं, बाकी सब मिला सकते हैं। दिन में एक मरतबा ये कप पी लें, इंशाल्लाह तमाम मौसमी असरात से आप महफूज रहेंगे। अस्सलाम वालेकुम।